दोस्तों, ये हेम्बर लीवर टॉनिक है। ये बकरों लोग को, बकरे हैं तो 5 ml और बच्चे हैं तो 3 ml एक दिन में सिर्फ एक बार दिया जाता है। बहुत अच्छी टॉनिक लीवर। बोरोटोन मत पिलाएं, बोरोटोन काम नहीं करती है जानवर को। इसमें प्राइस नहीं दिया है क्योंकि नॉट फॉर सेल वाली है ये। आपको दुकान पर भी ये मिल जाएगी। ठीक है, इसको पिलाइए 5 दिन लगातार, आपको पता चल जाएगा। फिर ये आ गई आपकी दूसरी डॉजलिप फोर्ट। ये भी लीवर टॉनिक है। इसमें भी नॉट फॉर सेल है। इसमें भी प्राइस नहीं दिया है। 500 ml की अभी आपको दुकान पे मिल जाएगी। इसको 10 ml देना है एक दिन में। और ये बहुत अच्छी लीवर टॉनिक है। ये है CPE 240। ये जो बच्चे की माँ मर जाती है, जो बच्चे दूध नहीं पी पाते हैं, ये उनकी टॉनिक है। छोटे बच्चों के लिए है। 10 ml इसको दें और इससे हेल्थ एनर्जी बहुत अच्छी हो जाती है। ये 1 लीटर की है। इसकी प्राइस 535 रुपये है। इसको पिलाने से आपको 10 दिन में फ़र्क पता चलने लगेगा जानवर की। तो ये सब चीज़ आप लोगों के साथ मैं शेयर करना चाहता था। मैं इस वीडियो के माध्यम से शेयर कर रहा हूँ। आप लोग भी पिलाएं और आपको फ़र्क लगेगा। मेरा चैनल आसिफ खान गोट फॉर्म से है। इसको सब्सक्राइब करें और शेयर करें।